भूल जाओगे डीएसएलआर। वीवो के इस कॉम्पैक्ट फोन के आगे सब फैला है क्योंकि इसमें है 50 मेगापिक्सल का मेन और टेलीफोटो सेंसर, जिसके फोटोज की क्वालिटी आपके दिल को छू लेगी। और इसमें आप स्मूथ गेमिंग कर पाओगे क्योंकि इसके अंदर है स्नैपड्रैगन का 8 Gen 5 पावरफुल चिपसेट, जिसका AnTuTu स्कोर 3 मिलियन के करीब निकल कर आता है। इसके अंदर मल्टीटास्किंग करो या फिर हेवी टास्क आसानी से हैंडल कर लेगा। 6.31 इंच की LTPO डिस्प्ले दी गई है विद 5000 निट्स पीक ब्राइटनेस। कॉम्पैक्ट साइज का स्मार्टफोन होने के बावजूद भी स्मार्टफोन के अंदर 6500 mAh की बड़ी बैटरी और 90 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग के साथ आता है। ड्यूरेबिलिटी के लिए एल्यूमिनियम की फ्रेम और IP69 की रेटिंग आती है। तो ये कॉम्पैक्ट और स्टाइलिश दिखने वाला स्मार्टफोन है वीवो का X300 FE।